देखिए दोस्तों, पाकिस्तान की इस वीडियो ने कैसे पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया। दरअसल दोस्तों, पाकिस्तान में ही रहने वाले सबीक नाम के एक लड़के के पेट में अचानक दर्द होता है और उसके घर वाले उसे एक हॉस्पिटल में लेकर जाते हैं, लेकिन उसका दर्द बंद नहीं होता। तभी उसके घर वाले उसे दूसरे हॉस्पिटल में लेकर जाते हैं। तब सबीक को वो हॉस्पिटल के डॉक्टर एक इंजेक्शन लगाते हैं, जिसके कुछ देर बाद डॉक्टर इसे मरा हुआ साबित कर देते हैं और इसके बाद इसके घर वाले इसे अपने घर लेकर आ जाते हैं और कब्र में ले जाकर दफना देते हैं। लेकिन 3 दिन बाद उसी कब्र में से किसी की रोने की आवाजें आने लगती हैं और जब उसका नाम लेकर उसे पुकारा गया तब कब्र के अंदर से तेज तेज से किसी के हाथ पैर मारने की आवाजें आती हैं। लेकिन हैरान कर देने वाली बात यह है कि पाकिस्तान की ना ही तो पुलिस और ना ही जज इस कब्र को खोदने की इजाजत दे रहे हैं और ना ही इस लड़के के घर वाले उस कब्र को खोदने की कोशिश कर रहे हैं। दोस्तों, आपकी क्या राय है कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं।